तो हेलो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आपके भी मोबाइल पर जो है इंस्टाग्राम से कॉल आते हैं, उस समय जो रिंगटोन नहीं बजता है, तो इसे ठीक कैसे कीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में आप लोग को बताएंगे, तो वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को लेते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों, आपके भी मोबाइल पर जो है इंस्टाग्राम से जो है कोई भी जो है वीडियो कॉलिंग करता है, उस समय जो रिंगटोन नहीं बज रहे हैं, इसे ठीक कैसे कीजिएगा। तो सिंपल सी आप लोग अपने फ़ोन में जो है इंस्टाग्राम ऐप पर जो है क्लिक करके रखना है। जैसे क्लिक करके रखेंगे तो यहाँ पर आपके मोबाइल पर जो है सेटिंग शो हो जाएंगे, देख सकते हैं स्क्रीन पर। तो सिंपल से यहाँ पर देख सकते हैं, पहला सेटिंग मिल रहा है शेयर का, और दूसरा सेटिंग मिल रहा है रिमूव का, और तीसरा सेटिंग मिल रहा है डिलीट का, और चौथा सेटिंग मिल रहा है ऐप इन्फो का। तो सिंपल से आप लोग को चौथे वाले सेटिंग पर आप लोग को जो क्लिक कर देना है, ऐप इन्फो वाले पर। इसे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पर कुछ इस तरह जो इंटरफेस जो है शो हो जाएंगे। तो सिंपल से यहाँ पर देख सकते हैं, फर्स्ट में आप लोग को सेटिंग मिलेगा नोटिफिकेशन का। आप लोग को इस सेटिंग पर आप लोग को जो है क्लिक कर देना है। इसे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पर कुछ इस तरह जो इंटरफेस जो है शो हो जाएंगे। तो सिंपल से अगर आपके मोबाइल में जो ये सेटिंग जो ऑफ रहता है, तो इसे आप लोग जो ऑन कर लीजिएगा, तो ऑटोमेटिक यहाँ पर जो है नीचे पर बहुत सारा जो सेटिंग यहाँ पर जो है ऑन हो जाएंगे। देख सकते हैं यहाँ पर वीडियो कॉलिंग, यहाँ पर मैसेज रिप्लाई, यहाँ पर जो है बहुत सारा जो सेटिंग ऑटोमेटिक जो है ऑन हो जाएगा। तो आप लोग को इस सेटिंग को जो ऑन कर लीजिएगा, तब आपके मोबाइल पर जो है वीडियो कॉलिंग कोई इंस्टा से करेगा तो यहाँ पर आपके मोबाइल में जो रिंगटोन जो है बजने लगेगा। तो आप लोग इस तरह जो इस प्रॉब्लम को जो है सॉल्व कर सकते हैं। तो वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो वीडियो कर दीजिए लाइक, और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। तो चलिए कल के वीडियो मिलते हैं।